साले। तूने मेरे बेल हड़प लिए, आज तो मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं। क्या कर लेगा बे? ज्यादा मत उछल, नहीं तो खेत में ही गाड़ दूंगा तुझे। रुको। तुम दोनों भाई आपस में क्यों लड़ रहे हो? ये भाई नहीं दुश्मन है माँ, इसने मेरे बैल हड़प लिए हैं। बेटा अब तू खेती कैसे करेगा? तू रो मत माँ, तू घर जा। मैं ऐसा करूंगा कि पूरा गांव देखेगा। तुम दोनों मेरे साथ चलो, मेरी इज्जत का सवाल है। बाहर आओ माँ, देखो मैं अब इसी से खेती करूंगा। अरे वाह, तू तो बाग